अम्मा, आशीष सर ने आपका कैसा इलाज किया? आप कैसी थी? है सर, आपकी हालत कैसी हो गई थी? बहुत बुरा था, बहुत अच्छा है। वेंटिलेटर पर थे। अच्छा। सर बचा दिए। अच्छा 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 अच्छा। तो अभी आप काशी हॉस्पिटल को आपको अच्छा लगा ना सर? सब कुछ सब कुछ अच्छा है। यहाँ का स्टाफ भी सब कुछ अच्छा है ना? सब डॉक्टर साहब अच्छा है, सब स्टाफ अच्छा है। डॉक्टर आशीष जायसवाल सब उनकर चर्चे नहीं है, अच्छा है। अच्छा चलो ठीक है अम्मा, आप ठीक हो गई, अब आप खुश हो ना? हम खुश हैं। चलो ठीक है अम्मा, हाँ। ऐसे ही आप खुश रहो और घर पे रहो, ठीक है? चलो राधे राधे। राधे राधे।